जोहार गी सनम गाते को और ओकाल कमा पे उम्मीद है अड्डी मौज और अड्डी चेरोग के बना पे अड्डा सोस के बना पे आप कमरे बेस के बना पे तो इन नवा एनएससी विजिटेशन ऑफिशियल रे आपे सनम को अगी आतंक ग्रामीण और तिहिन दो नवा वीडियो रे बन चर्चाया जेकि बिहार विधानसभा जो सामने रहे एकान नवा विषय ते तिहिन दो चर्चा तना मेना तो आपे ठिन को नेहर तहन कना जेकि नवा वीडियो एकदम अड्डी ध्यान ते और गौर बना जमा और नवा वीडियो दो जहाँ की चकाई विधानसभा को बन बिलोंगे कना उनको लगे कना विशेषकर तो चकाई सोनो प्रखंड जो कना न तो चकाई विधानसभा अंतर्गत मेना और चकाई विधानसभा गी मिटे तो मेना उनका जहाँ तो अब हर को से बहुल क्षेत्र मेना तबना मेनकन अब नितो आयमा बन टाइम चबा होना और अब ठिन तो अपॉर्चुनिटी मेना जे कि नोडे खन नसना चितान ते रकाब करना तो नितो दो चुनाव माहौल रे आयमा लकन पार्टी मेना को और आयमा लकन कैंडिडेट को तिंगू कना मेनखान चकाई विधानसभा रे वर्षों खन से आयमा सिदाय खन मात्र बढ़ाई गया बढ़िया ओड़ा रेन की राज का और सनाम को बन वाकिफ गया समय बढ़ाई गया तो नितुमा थाना कोई जरूरी गुना तो अब जो तो संताल ठेन मिरन सवाल तहनो कना सी अब दो ओकोई इज्जत से अब दो उची चेतान से दो से अब दो मान सम्मान से अब दो राजो तो बबन में आपे कमेंट करते नवा कथा ले जुदी अब हम राजो बने कना से अब हम मिटन पद रे तहन बन में कना से अब हम संसद से विधानसभा चला बन में कना तो अबरन हर बन चिन्ह को और अबरन हर बन चिन्ह को दो ओकोइटा अब हर तरा रे को कमी कना उनको बन चिन्ह को तो ओकोइटा हा को कमी कना ओना हिन लेत बना और ओकोइटा हो अब संताली बको कमी कना उनको हिन लेत बना तो ना वीडियो तो आपे ठे नेहो तहनो कना लास्ट भी पेनेला तो वे खान के बन बुझो दरया और बांग खान बीच रे नेल कते दो आधा आधा के तहनो बांग दो जाना पॉइंट बुझो दरया से जाना होय दरया तो इसलिए ते ना वीडियो बारे की ते बनेला तो नितो अब कैंडिडेट हा हाल फिलहाल रे जहां तो अबरन ज्यादा बढ़ाई के बन पृथ्वीराज हेम्ब्रम अब चका विधानसभा खन तिंगू का तमना और तिंगू ना तभी बहुत ही दावेदार पेश का है और मीटर सस्पेंशन में ना आज कि उन्हें टिकट दो अभी बंग कंफर्म करना और टिकट ना कंफर्म 15 तारीख हाँ होयो ना बिना तो मीटे निया की नोडे सूचना नामो कना जे कि महागठबंधन जन कोन जहां टिकट जेएमएम कोन नामो ना तहना यानी कि बढ़िया सीट के नौका हाँ नामो कना कटोरिया और चकाई तो नौका हाँ सूचना हाँ कबे कबे न्यूज अलगो कना जे कि चकाई जहां सीट को नामे कना उनको दो हाँ जेएम को सीट जरूर को नामे कना मेनखान दो टिकट बा नामे कना नौका आमा अफा उड़ो कना तो गाते को से तिना गे अब चकाई और सोनो विधानसभा रे वोटर मेना बन से मतदाता मेना बन अब अपेक्षन निने की नेहर तहनो कना जे कि आलपे घबरा दादा टिकटे नाम से बाय नाम ओना कोई बात बनुआ चिदा से अब चकाई और सोनो मिलौते अब संताला अब होड़ा से और अल्पसंख्यक से एससी एसटी जो तो मिलौ कते लगभग अब बन नेलो कन से 40-50 हजार वोट मेना बना जुदी अब जो तो संगे मिलौ कते मिटे बहुत ही मजबूत और एकजुटता करते जुदी ना चुनाव दादा बन सपोर्ट आए खान तो निश्चित रूप से दादा नवा चुनाव में उडुक आए और अब मान सम्मान बढ़ा और अब जो आवाज कना विधानसभा रे चला तबना तो गाते को निया गिन अपेक्षन नेहर तहना जे कि निया धम दो अब नवा अपॉर्चुनिटी से नवा अवसर दो बाबन बढ़ जाबले आज जुदी नवा अपॉर्चुनिटी बढ़ी कना तो अब दो हमेशा हमेशा लगी चकार बन अगुआ नितो आयमा उनका साजिश को रचावे कना बाकी पार्टी जे कि दादा टिकट आलोय नाम ओना इयते आयमा कोशिश होयो कना मेनखान आज तक नहीं चलती थी कि टिकट आज तक कंफर्म करना जे कि दादा टिकट नाम लेकिन जो बाकी पार्टी जो नेता जो कैंडिडेट जो रोटी को सिकाव गुका से आपको झोली को भरा गुका उनको अड़ी सस्पेंशन बना को पिछले बार में बढ़ाया गया मीटे कैंडिडेट जहां तो टिकट बाय में उन्हें मेनखान उन्हें निर्दल रे जितौ लिना तो शायद उनागी हर रिपीटेशन रा मेना जहां की टिकट बाय मा निर्दलीय को तिंगो ऐसा उनिया ये धमो बारी बना आज चुनावी मैदान में कम से कम 4-5 कैंडिडेट ना को आज जो के बहुत काटे के टक्कर में और वन बढ़ाया गया अकोय का तिंगु कना इन कंफर्म तो बई में दड़ा नितुम बई बढ़ाया मेनकन बढ़ाया गया बन स्मित पाल सिंह चंदन सिंह और हो संजय प्रसाद संजय मंडल और हो दादा पृथ्वीराज सिंगम और मिटे बाया मेना को तो अड्डी घमासान की नहीं धमरा चुनाव में ना तो गाते को अपेक्ष नियो की तहन तहन और खबर बढ़ाया गया लोकल मीटन सावित्री देवी जहां तो मीटन इन अनुभव तो मनुत या खुद रे दूसरे के इशारा रे चला होड़ नितो कुर्सी तिंगु बनाए से कुर्सी तेपाम बनाए
तो उन्हें हो जितो कते ची फायदा मेनखान सबसे पर अब जो हर अब संताल बन हुदिसुआ जे कि आबरन हर तुलुई एटा हर दो सेका बन सपोर्ट को कना सीधा जहां दो कुर्सी पलंग एम कते आबरेन नितो आबरन हर को कब्जाव का कुआ जहां दो बड़ाई गमन कुर्सी पलंग हटिंग का बापला रे से गजो गुरु एम का ओना ठीक गया मेनखान निये बात हुयो कना आखिर दो नवा कुर्सी पलंग दो अब संथार की चेदा हटिंग कना आर को दो एटा दिशा बा हटिंग कना से चका और सोनर की चेदा हटिंग कना ची नुई कुर्सी पलंग हटिंग कान नुई तो हाँ ची हमेशा हमेशा की चका हटिंग की ताना बोया नवा कथा बन बुझेमा और नवा कथा ना दो बहुत बड़ा साइड डिफेक्ट हाँ बात रे पड़ा चेदा नितो नवा कथा बन बुझेव ना बन कुरुमटे चेदा से ले के बारी केते चेदा से नितो मान लो किसी ओड़ा रे बारिया कुड़ी से पिया कुड़ी से पुण्या कुड़ी मेना को और जहां कुर्सी पलंग हटिंग के जहां दो पहिल रे बपला के दे उनी दो कुर्सी पलंग जो खाना अब 5 साल 10 साल बाद बपला है तो उन हिलो मा उनी जहां एमकन कुर्सी पलंग उनी बाय तहन तो जहां दो नितो कुर्सी पलंग जो खा लेना उनी गरीब गुरबा ओड़ा में तहलेना मेनखान बाद दो उनी कुर्सी पलंग बाय थाव लेला और उनी कुर्सी पलंग जहां नितो एमकन उनी दो 15 साल बाद बाय में तो ओंडे दो मिटे तपाम फायदा उनको परिवार गी जेके उनी दो चिका कुर्सी पलंग नाम किदा इन दो चिका कुर्सी पलंग पे मिनकना तो गाते को नोडे हाँ बात अडी गजब ते फसा और अब जो संताल अब ओड़ा ओड़ा बन तपामा अब बोया बोया बन तपामा तो ओनाते गाते को आसोआ जेकी कुर्सी पलंग के हथाव का रहो कोई बात बनुआ ओना दो मिटन आया कर्म कना जो कि पहले शायद कुछ उनका हाँ ये करा तो उन्हें अलग बात करना मेनखान उन्हें माइंडसेट ठीक है से बड़ी के अलग बात नहीं मन लगा मेनखान सहायता एम कन का ठीक गया कोई बात बनुआ मेनखान नितो दो चुनाव अड्डी एटा लगा ते हुई हर हर अपना जाति को चला करना अपना जाति को सपोर्ट जोना करना और अब दो हानते नाते छिन चतुर दबाव करना तो गाते को निये गिना जे कि अब हम मिटे मिनाय तबना अब बडाय गे चकाय सोनरे से चका प्रखंड रे हमेशा अब और संताल रे जहाना गी अत्याचार हुई कान हमेशा दादा पृथ्वीराज हेमरम आवाज उठाव का और इन बडाय चो बना जे कि नवा सर्वे हुई कान जमीन जायदाद रेना नवा रे जतो हर बन बडाय गया जे कि गैर मजूरवा से नवा को ने कि बीर को औत लकाते ना सर्वे बांग हुई कान ना ओना रे आवाज हुई उठवेन रे नितो ओना हो सर्वे ना और एक्सेप्ट किदा को जल जंगल जमीन हमेशा बचलाव लगी दादा पृथ्वीराज हेमरम हमेशा अब संताल के है एकना आगे ते और नितो बडाय गबन 9/9/2025 रे जहां तो चका प्रखंड ब्लॉक रे मिटे 10% दोहलिन ओना 10% अब जल जंगल जमीन आयमा के जाके अतरे बचलाव ना सांसे माकना मेनखान नवा चीज बन हिड़िए कना जहां दो अब जल जंगल जमीन लगी बचलाव लगी को कुरुमुटे कना उनको बन हिड़िए को और जहां दो कुर्सी पलांग को माबुन कना उनको बन से को से हमेशा जहां को राजो कान लूट अगू का को उनको बन से को बोया को आपे ठे मुनेगिर आव थना जे कि नसेना बन गुणना नसेना बन हुदिसा ओकोय दो अब लगी ई मजा बडाय गया बन जहां रे अपनार हर को तहेना ओंडे की नसेना इज्जत और सम्मान बनाऊ मिटन उदाहरण कटी मेरा मेना जहां दो आम मिटे मालो को बाजारम चलाओ कना और ओंडे तो हम ओकोय हो बाको नेल रुनिया से आम ओंडे जाते डोड़ हर का आम इज्जत नामा से आम जहां कुर्सी दुरुद लगी से जहां मेतामा मेनखान ओना बाजार भीतर लगी जहां अगर आमरे नेल होरे थेना तो उन्हें जरूर मेता में नोते हिजुक में देला नोले दुरुद में सरे जिर में से ची काक्सम हे कना तो नवा कथा के हुई कना जहां दो नवा विधानसभा ना जो चुनाव हुई कान नवा तो मन बटाया नवा विधानसभा को तो विधायक को बना और विधायक चलाव कते यानी कि 243 के सीट बिना उनारे आधा जहां पार्टी को जीता उनको रेंगे मुख्यमंत्री का के बना कना ओना बई नीति ले बना जैसे कि नितो विधायक को विधानसभा चुनाव को विधायक को बना कना और उनको विधायक गी मिलो कते मुख्यमंत्री को बना कना और उनको मुख्यमंत्री पूरे राज्य रे उनको मंत्रिमंडल ले कते से राज्यपाल ले कते मीटे कानून को बना कना योजना को बना कना और ओंडे खन के फसना कना योजना या तो नौकरी कान या तो वृद्धा पेंशन या तो विधवा पेंशन या तो विकलांग पेंशन जैसे जहां लेकर आगे ब्लॉक रे से पंचायत से वार्ड से तो अपना अपना जहां तो विधायक को तहनो कना उनको तो आपको क्षेत्र को मांगे कना जेके आले दो नंतले गरीबिया से नोना को सुविधा बनू तलिया आले हो माउलते तो अब मा चका प्रखंड मानो कान होर की बनु को जहां तो अब संताल लगी नहीं तो बन बताया गया देखिए अब संताला ओ हथाव दो
किसी बड़ा दम बांग थाना से परमिशन बांग थाना मेनकन आए दिन रे उनका उनका कानून को बनाव किया जेकि नितो अब चक्का प्रखंड रे बन बढ़ाया गया तिना गे रोड साइड रे आतो मेना साम लगभग को रे चबा चोइन तबना आखिर चिदा ना परमिशन नाम होइना जेकि होड़ा अताव अगर नोआ रे बंदी की थैलन कान जहां अबन होर को लहार को थैन कान को रोकाव दाले किया मेनखान नितो ओना को बांग नेमो कना तो गते को ने कटिंग मिचांग वीडियो रे नियगी आसो आज कि आपे बुझो नाम पे और नोआ वीडियो ढेर को ढेर ग्रुप बन शेयरा से आतोर बन शेयरा गते कोठे बन शेयरा ताकि नोआ वीडियो होते ते को जागरूक हो थाना जेकि दादा पृथ्वीराज हेम्ब्रम नोआ चुनाव मैदान रे मेनाय गया और तिंगु कान गया आयमा हर को मेंदा सीट टिकट बाय नाम कना जीता मतलब तिंगु कना से बाय तिंगु कना तो नोआ कथा भामरे बन था एकदम तिंगु कना और जतो को सपोर्ट अड्डी कज्जाक के बिना और हमेशा नोआ चुनाव रे अड्डी चुनाव ना जो धमासन में अड्डी धमासन चुनाव में और अड्डी कजाक सपोर्ट बिना नियदम दो जोतो ये अड्डी को हांते नाते को आयमा सपोर्ट नेलमो कना तो गाते को नियगी आसोआ जे कि हर पंचायत रे तिना के चकाय पर कन सोनो पर कन जतो आतोरेन युवा से पढ़ाव कन कोड़ा को नोआ चुनाव रे भागीदार बन अथामा और दादा जतो को तमन सपोर्ट आयमा ताकि जीतो लेन खाने भले की अब बाय बनाव दड़े बना जतो हर दो किसी हर जतो हर दो बाय सपोर्ट दड़ा बना मेनका अब नुतुम ताइन तबना जे कि हां जहां दो नोआ विधानसभा रे मिटे और विधायक के है तो मिटेन मान सम्मान नेमोआ आज जुदी आशा मेना जे कि जदा जीतो लेन खान तो तीन साल को राज केदा से अल पार्टी लगभग आबो होने सब राजा और आबो हो आमा चेतान मो रका दरिया मेनखान चेतान रका लगी अब चेष्टा तहना तो भी होई दरा और हब हमेशा अगर एटा दिखवा से एटा होड़ा जंगल अतारे से जंगल जोते तबन तन कांडो अब दो अको इज्जत और प्रतिशत बपन नेमा ऐसे होनी तो मावा चका प्रखंड रे होड़ मेना बन जैसे कि मेना तबना मेनका अब दो किसी होड़ अब बको लिखाय सीधा से अपन होड़ बनु को और नीम बटाई चबना जे कि दादा तीन दिन मेनाया तबे गे बो नसना इज्जत पैसा मेना से इन किसी और बको रोड को बना जिस दिन दादा बाय थैनो आय चुनाव तपा में इककाय तो उन हिलो अब साउते आयमा लेकान को चुनाव हुआ तो नोआ वीडियो बांग लम्बा करते आपे ठन नियगी नेहर थाने कना जे कि नोआ 2025 ना विधानसभा चुनाव रे दादा पृथ्वीराज हेम्ब्रम मानवता दादा पृथ्वीराज हेम्ब्रम बार बार बड़ाय चबना नुया आतुड़ा बन बड़ाय गया भलुआ रे चकला पंचायत तो दादा लगी तहा मिटे स्पेशल वीडियो और अगुई तबना तो आयमा हर साथ बबन बड़ाया आयमा हर को मेना अकाल कना से अकोय कना अकाल का मेनाया बन नेल का दिया इन वोट बन माया इन जहां नेल के उनी के वोट माया तो बड़ाय चबना आयमा हर नुका मेना कोआ जे कि नितो सुमित कुमार सिंह 12 मोरिया ने तो को नेल काविया से तिना के पश्चिमी चकाय प्रखंड ना पश्चिमी पंचायत में ना से दक्षिणी पंचायत में ना सी जो तो कहीं से बाव कर दिया मेनखान उन्हें चिदा जीत तो निया की एबोटेन सचावड़ा मिटे बहुत बड़ा डिफरेंस अब बहुत ब्लॉग करना जेकि जहां नेल के दे उन्हें की वोटिंग माया तो ओना कथा बांग धरातल रे आयमा लकान हर होड़ दो हर होठे बाय पहुंचाव दड़ा जेदा से आयमा लकान कमी तहनो कना मिटन फ्री दाना कथा ने जानना कोशिश तहनोआ कोड़ा को होते थे प्रचार होते थे उन्हीं जरूर बन नेमनिया और बन नेल नमया और उन्हीं संगे थे पर्सनल हबन गालमराव दड़ा जहां वो अगर राय मसुरा अथावन में ना से एक्सपीरियंस अथावन में कना राजनीतिक क्षेत्र रे से जहां लगी ते तो अबरेन होड़ कना अब जरूर गालमरा अब साथे मेनखान एटा को दो जीतो लेन खाने जीतो कते बाद दो आम थे तो बाय गालमरा सीधा से उन्हीं बगल ते उन्हीं बेढ़ाई तो को ऐसे कह 10 और 15 अब पहले उन्हीं के तमाय किधर आया है किससे बात करना है अभी बात नहीं होगा तो आमा समस्या तहन ताम रो मुझे बाम बात दरे तो गाते को नियगिन आसोआ जे कि आपे थे जे कि निय धवा चुनाव रे दादा बन सपोर्ट आयमा जतो कटेगी तन मन धन ते और निय धवा चुनाव रे उडुक लेबन जितबन उडुक लेखान अब मान सम्मान दाड़े आयमा कजागी रखा तो नवा वीडियो नोडे देबे की और हो अडी उसरा दादा रिलेटेड वीडियो अगुई तबना और साथे नवा चुनाव ना सरगर्मी अकाल का मेना ओना बारे तो नवा एनएस एजुकेशन ऑफिशियल रे आपे जतो कोगी बनाव थन तोन और रेगुलर नितो कंटेंट मा चुनाव लगे तीन अगुया और इन सपोर्टिंग खोजा जे कि एनएस एजुकेशन ऑफिशियल ना चुनाव रे 1000 गोटे सब्सक्राइबर पूरा को ताउन पे और जदि इन रका मछा लेन कान तो आपे खन आशा थे ना और इन सिन कन आपे ठेन आशा थे ना जे कि छोटा मोटा जो मदद है ना इन हो आपे गरो पिया तो वीडियो नेल लगी ते अडे अडे सरहाव और हो अडे उसरा ना वीडियो बन पामा थैंक यू